हेलो दोस्तों, मेरा नाम कैलाश पटेल है। आज हम एक चाइना टॉर्च को सही करना, चाइना टॉर्च को सुधारना सीखेंगे। देखिए, यह एक हैवेल्स कंपनी की हैवेल्स कंपनी की टॉर्च है। चाइना टॉर्च नहीं, ये हैवेल्स कंपनी के द्वारा बनाई गई है। हैवेल्स की टॉर्च है। इसमें इसका यह टांका टूट गया। इसका यह एक टांका टूट गया, इसलिए वह अब ले से नहीं रहा। तो हम इसे आज ठीक करेंगे। इसे हम आज ठीक करेंगे। और यह इसका स्विच है, चटकने स्विच। देखिए, मैंने इसे चटकने को चालू कर देते हैं और यह टांका को जोड़ते हैं। देखिए, हमारा वाला चालू हो गया। इसका यह टांका टूटा है, तो हम इस टांके को आज लगाएंगे कहिए से। यह इसका स्विच है, इसे कैपेसिटर है, यह बैटरी है और यह इसका प्लग है जो बोर्ड में लगाते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने इसका यह टांका जोड़ दिया है। अब मैं इसे इस लाइट को कस देता हूँ। यह लाइट कस, देखिए यह लग गई और इससे रखने बंद करने बंद हो गई। चालू बंद। अब मैं इसे कस देता हूँ।